नेशनल हेराल्ड केस में राहुल और सोनिया गांधी को दिल्ली हाईकोर्ट का नोटिस। 12 मार्च को अगली सुनवाई। राउज एवेन्यू कोर्ट के फैसले को ईडी ने दी थी चुनौती। चार्जशीट पर संज्ञान लेने से निचली अदालत ने किया था इनकार। नीतीश कुमार ने पीएम मोदी से की मुलाकात। सीएम बनने के बाद पहली बार मिले। मुख्यमंत्री अमित शाह से भी 10 मिनट तक हुई बात। सम्राट चौधरी और ललन सिंह भी रहे मौजूद। यूपी में अब नमूने पर नया घमासान। योगी ने कहा, एक दिल्ली में दूसरा यूपी में नमूना। अखिलेश ने आत्म स्वीकृति, लोक लाज और मर्यादा रखने की नसीहत दी। कॉफ सिरप विवाद में सीएम ने कसा था तंज। बांग्लादेश में नहीं रुक रहा हिंसा का दौर। शेख हसीना विरोधी नेता पर फायरिंग। कट्टरपंथियों ने एनसीपी के खुलना डिवीजन चीफ मुत्तलिब सिकदर के सिर में मारी गोली। अरावली बचाने को लेकर उदयपुर में बड़ा प्रदर्शन। पुलिस के साथ झड़प के बाद कई लोग हिरासत में। राजसमंद में व्यापारियों ने बंद रखी दुकानें। विपक्ष के आरोपों पर पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव बोले, भ्रम फैलाने की हो रही है कोशिश। पहाड़ बचाने के लिए सरकार प्रतिबद्ध। भारत न्यूजीलैंड फ्री ट्रेड का हुआ ऐलान। प्रधानमंत्री मोदी ने न्यूजीलैंड के पीएम से फोन पर की बात। 5 साल में व्यापार दोगुना करने का लक्ष्य।